इन पंछियों की आवाज़ें सबसे खतरनाक हैं। नंबर 1, ये है शोबिल। ये जब अपना मुँह खोलता है तो ऐसा लगता है कि मानो कोई आतंकवादी आ गया है। नेक्स्ट है लाफिंग कूकाबूरा। इसकी आवाज़ तो ऐसी है जैसे मानो कोई चुड़ैल हंस रही हो। और फाइनली है लून। इसकी आवाज़ तो ऐसी है कि अकेले कोई रात में सुन ले तो वो डर ही जाए।